हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आ चुका है एक नई वीडियो के साथ और इस वीडियो में इस एम्पलीफायर को रिपेयर करना सीखेंगे। इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है फ्रेंड्स कि इसका जो नॉब है, इसको घुमाने से साउंड जो है वो ज़्यादा तेज़ नहीं हो रहा है। इसकी जो आवाज़ है वो बहुत कम हो चुकी है। तो इस चीज़ को इस वीडियो में रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, हमारे पास एक ब्लूटूथ वाली एम्पलीफायर है, ठीक है। इसे प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमने इसको बिल्कुल फुल कर दिया, लेकिन फिर भी साउंड तेज़ नहीं आ रही इसके अंदर से। जैसे मैं आपको चला के दिखा देता हूँ, तो इसमें बहुत कम साउंड आया। इसको हमने इससे कनेक्ट कर रखा है इस फ़ोन से। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, सॉन्ग को प्ले कर देते हैं और ये साउंड यहाँ से हमने कर दिया फुल, ठीक है। यहाँ से देख सकते हैं इधर कम होता है और इधर ये फुल होता है। हल्की फुल्की आपको साउंड सुनने को मिल रही होगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है, तो इसको इस वीडियो में हम रिपेयर करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसको हम निकाल लेते हैं पावर प्लग से, और इसके जितने भी स्क्रू वगैरह दिखाई दे रहे हैं आपको, दो इस साइड हैं और दो इस साइड, इनको हम खोल लेते हैं फटाफट, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसके चारों स्क्रू हमने खोल दिए हैं। अब इसका पहले ऊपर से टॉप हटा देते हैं इसका। तो यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा बोर्ड है। यहाँ पर 4440 ऐसे यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर लग रहा है 3 एम्पियर का, और यहाँ पर हमारे वॉल्यूम के कनेक्शन हो रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसको हम चेक कैसे करेंगे कि हमारा वॉल्यूम ख़राब है या फिर बोर्ड के अंदर प्रॉब्लम है। तो इसको पहले सप्लाई में लगा देना है, और ध्यान रखना दोस्तों, ये आपका जो ट्रांसफार्मर है ये 12 वोल्ट के आसपास देता है, तो इसमें आपको करंट नहीं लगे पूरे बोर्ड में कहीं पर भी, और ये जो रिंग वगैरह है कहीं शॉर्ट ना हो, ठीक है। तो वापस से हम वायर लगा देते हैं स्पीकर के बैक साइड में इसके। तो ये लग चुका है। अब इसमें सॉन्ग प्ले कर देते हैं। तो दोस्तों इस सॉन्ग हमने प्ले कर दिया, देख सकते हैं यहाँ पर आवाज़ फुल कर दी। बहुत कम अभी आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो अब आपको चेक कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इस नॉब को निकाल देना है पहले तो यहाँ से। अब इसके स्क्रू को खोल देना है। तो यहाँ पर हमें प्लायर का यूज़ करना है दोस्तों, और इसको ऐसे घुमा के एंटी क्लॉकवाइज इसको लूज़ कर लेना है, और इसके नोब से भी फुल कर देते हैं साउंड को। देख सकते हैं आप लोग, कुछ आपको साउंड सुनने को मिल रहा है, ठीक है। अब हमें टेस्ट कैसे करना है कि इसका वॉल्यूम ख़राब है या फिर बोर्ड में प्रॉब्लम है। तो जैसे कि आप लोग देखते हैं, मैं हाथ लगा रहा हूँ यहाँ पर, तो यहाँ से जो आवाज़ है यहाँ पर पूरी क्लियर आ रही है, गिड़ करके आ रही है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इन दो पॉइंटों को शॉर्ट करना है। पहले तो चेक करना है ये लेफ्ट का है राइट का। तो यहाँ से ये साउंड कर रहा है, पीछे देख सकते हैं यहाँ साउंड नहीं हो रहा है। तो मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो ये इस साइड का है, ठीक है दोस्तों। तो इस पे हमें गिड़गिड़ाहट सुनने को मिल रही है, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। अब क्या करना है, इन दोनों पॉइंटों को शॉर्ट करके देखना है साउंड आ रही है नहीं आ रही। यहाँ से देख सकते हैं ग्राउंड में शॉर्ट नहीं करना है, इसके लेफ्ट वाले में शॉर्ट करना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, जैसे हमने शॉर्ट किया, इसका जो साउंड है वो वापसी आ चुका था, ठीक है। देख सकते हैं अभी शॉर्ट करते दोबारा से। तो फ्रेंड्स एक हमने कागज़ का टुकड़ा इसके ऊपर रख दिया, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे शॉर्ट करते हैं तब देखना साउंड इसके, और हटाते हमारा जो म्यूजिक है वो ऑफ हो जाता है, ठीक है। तो अब प्लग को निकाल लेते हैं। अब दोस्तों हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, ये जो वॉल्यूम है ना इसको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर वॉल्यूम की ही प्रॉब्लम है। तो जो भी वायर है इसका फटाफट से हटा लेना है हमें। तो हमने पेस्ट ले लिया फ्रेंड्स, और ले लेते हैं सोल्डर। सबसे पहले इसके पिनों के ऊपर हमें सोल्डर करना होगा, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा पिन जो पीछे का शॉर्ट हो चुका है, अब इसके ऊपर हम सोल्डर कर देते हैं, सोल्डरिंग कर देते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा इसे पिघला लीजिए। इसके बाद इन दोनों पिनों को सोल्डर कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स सभी पिनों पे ऐसे सोल्डर कर देना है, ठीक है। तो पॉइंट सारे सोल्डरिंग हो चुके हैं। एक मिनट दोस्तों, देख सकते हैं आप लोग।
और फटाफट इस पर से हम वायर हटा लेते हैं। तो फ्रेंड जैसे जैसे आप वायर हटाएं वैसे वैसे लगा लें। नहीं है अगर आपको समझ में आ रहा तो मैं आपको बता दूंगा कैसे कैसे कनेक्शन करने हैं। तो दोस्तों कनेक्शन हो चुके हैं कंप्लीट। अब मैं आपको एक बार समझा देता हूँ। तो जो हमारा ब्लूटूथ पैनल से आ रहा है ये डायरेक्ट जा रहा है इसके इनपुट पर, और इनपुट से फिर जा रहा है फ्रेंड्स, ठीक है, इनपुट पे चला के यहाँ से एम्पलीफिकेशन वगैरह हो गया। तो आउटपुट जो आएगा हमारा इधर पॉइंट, इन दो पॉइंटों से आ रहा है जो कि हम बीच में लगा देंगे। और जो आईसी को देना है इनपुट वो हम देंगे सबसे एंड वाली पिनों से दो, ठीक है। और एक हमारा ग्राउंड हो जा रहा है। और एक बार आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक्स्ट्रा लगा रखा है, वो इसलिए लगा रखा है जो इसकी हमिंग वगैरह है वो क्लियर हो जाए, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। ये वायर लगा रखा है हमने बॉडी के अंदर, यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। यहाँ से घूम के इन वॉल्यूम पर भी जा रहा है और यहाँ पर भी लगा रखा है। यहाँ पर हम लगा रखा है 100K का, हमारे पास फ्रेंड 47K का अवेलेबल नहीं था, ठीक है। यदि आप लगाएं तो 47K का यूज़ करें। तो दोस्तों कनेक्शन जो है कंप्लीट हो चुका है। अब फटाफट इसको कस लेते हैं और मैं आपको एक बार वॉल्यूम इसकी चेक करके दिखा दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसको टाइट करेंगे। और एक चीज़ और बताऊंगा मैं इसमें आपको, तो देख सकते हैं दोस्तों ये इसका नॉब है, इसको इसके ऊपर लगाना है पहले। तो ये नॉब लग चुका है और सबसे पहले आपको इसको सेट करना होगा, ठीक है, कि कहाँ इसका एकदम वॉल्यूम 0 हो जा रहा है। तो यहाँ पर 0 है, ठीक है। अब इसको निकाल लो और यहीं पे इसको टाइट कर दो, ठीक है फ्रेंड्स, कंप्लीट। अब इसको मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। इसका एंडिंग पॉइंट यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, और फुल करेंगे तो यहाँ तक जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो अब मैं इसकी साउंड टेस्ट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं स्पीकर को लगा देता हूँ। एक स्पीकर लग रहा है और एक वायर निकल गया है, इसको लगा देते हैं। तो दोस्तों लगाते हैं इसको। अभी फ्रेंड्स साउंड दे सकते हैं कितने पर है, इस वजह से आपको साउंड सुनाई नहीं दी, लेकिन मैं सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ अब आपको। तो देख सकते हैं यहाँ पर कनेक्ट है, इसको ऑन कर देते हैं, वॉल्यूम यहाँ से कर देते हैं बिल्कुल फुल, ठीक है। फुल हो चुका है, आपके सामने रख दिया। अब ये स्पीकर साउंड धीरे धीरे बढ़ाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, ये कम कर दिया, अब बढ़ाते हैं दोबारा से। तो सुनाई दे रहा है फ्रेंड्स आपको साउंड। 15 साल बाद समीर आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, कम ही ज़्यादा। तो फ्रेंड्स हमारा होम थिएटर है वो रिपेयर हो चुका है, ठीक है दोस्तों। कैसी लगी वीडियो? आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो कर दे लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।